हेलो दोस्तों, आज आप लोगों से मैं जूनियर असिस्टेंट टेस्ट का कुछ जानकारियाँ टाइपिंग टेस्ट का कुछ जानकारियाँ साझा करना चाहता हूँ। इस संदर्भ में मैं अपने व्यक्तिगत अनुभव को आपके साथ साझा करके काफ़ी अच्छा फील करना चाहता हूँ, क्योंकि मेरा फर्स्ट पेपर था और इस पेपर में मैंने क्वालिफाई किया है। और मेरा पेपर सेकंड पाली जैसे 2 बजे से था। वहाँ रिपोर्टिंग टाइम से 1 घंटा पहले मैंने अपने सेंटर पे पहुँचा। सेंटर पे पहुँचने पे कुछ ज़रूरी सामान जैसे मोबाइल, बैग इत्यादि जमा कराए जा रहे थे, जिसको जमा कराए जा रहे थे। तो जमा करने के लिए मैं जमा खिड़की पे पहुंचा, वहाँ पे ये सारे सामान जमा किया। उसके बाद से अपने साथ ओरिजिनल आईडी और उसकी फ़ोटोकॉपी, एक कलम और 2 फ़ोटो लिया। और वो जमा करने के बाद से सामान, एक कूपन मिला, कूपन को अपने पास रखा। उसके बाद से मैं अपने एंट्री गेट पे पहुंचा, तो वहाँ पे कोरोना से संबंधित एक फॉर्म फिलअप कराए जा रहे थे। उस फॉर्म को फिलअप किया। फॉर्म फिलअप करने के बाद से मुझे गेट के अंदर एंट्री मिली। एंट्री करने के बाद से गया तो अंदर देखा चेयर लगे हुए थे। वहाँ पे कुछ लोगों को बैठाया गया था, वहाँ हम भी बैठे। बैठने के बाद से बायोमेट्रिक के लिए एक अलग कमरे में बुलाया गया। अलग कमरे में मैं जब गया तो वहाँ पे 5 टीचर थे, जो 5 लोग थे जो बायोमेट्रिक करा रहे थे। उस संदर्भ में एक सर थे जो एडमिट कार्ड पे फ़ोटो चस्पा करा रहे थे, और 3 सर जो थे वो बायोमेट्रिक करा रहे थे। उसके बाद बायोमेट्रिक करने के बाद से एक बूढ़े टीचर थे जो सिग्नेचर करा रहे थे। तो सिग्नेचर करने के बाद से हम लोगों को एक अलग कमरे में बुलाया गया। वहाँ पे काफ़ी शानदार व्यवस्था थी, क्योंकि एसी और खुशनुमा व्यवस्था थी। वहाँ पे एसी का शानदार कमरा था। वहाँ पे हम लोगों ने बैठा, और बैठने के बाद से वहाँ पे बताया गया कि क्रूटी डे वाले कमरे में जाएं और मंगल फांड वाले कमरे में जाएं। उस कमरे में पहुंचने के बाद से हम लोगों को पेपर से संबंधित कुछ जानकारियाँ बताई गई, टेस्ट से संबंधित। वो जानकारियों को फॉलो करने के लिए हम लोग को एक अलग रूम में, जहाँ पे टेस्ट होना था, वहाँ पे भेजा गया। उस टेस्ट वाले रूम में जब मैं पहुँचा तो वहाँ पे कुछ बैठाने का सिस्टम अलग ही अंदाज में था, क्योंकि एक सिस्टम छोड़ के दूसरे सिस्टम पे बैठाया गया था। 2 सिस्टम के बीच में एक गैपिंग था। तो उस गैपिंग के उपरांत हम वहाँ पे अपने सिस्टम पे बैठे। वहाँ पे MS वर्ड खुला हुआ था। तो उसमें सिस्टम से संबंधित कुछ जानकारियाँ जैसे कीबोर्ड, माउस और सिस्टम को चेक किया। चेक करने के बाद से एक सेटिस्फाइड फॉर्म मिला, उस पर सिग्नेचर किया। सिग्नेचर करने के बाद से वो सिग्नेचर हो गया। उसके बाद से उस फॉर्म को ले गए लोग। ले जाने के बाद से हम लोगों से कहा गया कि आप लोग अपना रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ लॉगिन करें। तो हम लोगों ने अपना रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ लॉगिन किया। उसके बाद से हमारा टेस्ट स्टार्टिंग हुआ। टेस्ट स्टार्टिंग के समय हम लगभग 5 मिनट में 165 वर्ड इंग्लिश में टाइपिंग कर दिए, और टाइपिंग करने के बाद से काफ़ी प्रसन्नता मिली। उसके बाद से 5 मिनट बाद फिर हिंदी का टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट हुआ, जिसमें 5 मिनट में मैं लगभग 170 वर्ड के करीब टाइपिंग कर दिया। उसके बाद से टाइपिंग करने के बाद से जब मैं कुछ अलग ही फील किया, क्योंकि ये मेरा फर्स्ट पेपर था, उसमें मैं काफ़ी अच्छा क्वालिफाई किया। और क्वालिफाई करने के बाद से मैंने ये सोचा कि आप लोगों के साथ इस जानकारियाँ को साझा करूं, ताकि पेपर से पहले कुछ लोगों की व्यक्तिगत जैसे मानसिक तनाव हो जाता है कि मेरा पेपर कैसे जाएगा, मेरा पेपर कैसे होगा। तो इस संदर्भ में मैंने कहा कि अपना व्यक्तिगत अनुभव और प्रयास आपसे साझा करूं। साझा करने का मेन मकसद यही था कि आपके अंदर के डर को भगाना। इस डर को भगाने का मैंने काफ़ी प्रयास किया, और इस समय आपके सामने बोलने का साहस दिखाया, हिम्मत दिखाया, क्योंकि बिना प्रैक्टिस से कोई भी सफलता अर्जित नहीं की जा सकती है। और इसके लिए मैंने काफ़ी 6 घंटे प्रैक्टिस किया था, जिसके बाद से मेरा रिज़ल्ट काफ़ी अच्छे ढंग से निकला और मैं इसमें पास हुआ। और इसी तरह का प्रैक्टिस मैं आपसे भी उम्मीद करता हूं, ताकि आप लोग भी अपने फर्स्ट एग्ज़ाम में ही अच्छा रिस्पांस दे सकें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।